ये है मिल्टन का 1.2 लीटर केटली, इलेक्ट्रिक केटली। इसमें पानी गर्म होता है, मिल्क भी गर्म होता है, यानी चाय भी बन जाएगा। इसका MRP है 1095। ये मार्केट से भी, ऑनलाइन भी मार्केट से 20 या 30% डिस्काउंट पे मिल जाएगा। ठीक है, इसको हमने अनबॉक्सिंग कर लिया है ऑलरेडी। इसको यहाँ पे एक मिलता है इलेक्ट्रिक पावर लाइन जो आता है, इलेक्ट्रिक इसमें और एक हिस्सा रहता है। ये यहाँ डालने से, प्लग देने से काम चल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ से निकालो, डालो, फिर पानी डालो, इधर खुल जाता है। इसे ऑफ करना पड़ता है, से खोलने, ये प्रेस करने से खुल जाएगा इजीली। इससे कम प्राइस में कोई कंपनी का, ये चालू प्रोडक्ट आ जाएगा, लेकिन कोई कंपनी का से कम प्राइस में कंपनी का कोई केटली नहीं आता है। ठीक है, थैंक यू।